एक बार फिर से पहाड़ी ब्लॉगर दीप में। तो दोस्तों मैं हूं अभी पहाड़ों में, और पहाड़ों में चल रहा है बेहतरीन ज़बरदस्त शानदार असौच। असौच तो जानते ही होंगे जो पहाड़ से हैं। तो यहाँ चल रहा है अभी खेतों की जुताई चल रही है। इससे पहले बैलों से खेतों की जुताई चलती थी, लेकिन अब हमारे पहाड़ों में भी ट्रैक्टर पहुँच गए हैं। तो मैं दिखाता हूँ थोड़ी देर बाद नीचे जाके तुम्हें ट्रैक्टर। हमारे पहाड़ों में भी ट्रैक्टर, लेकिन ट्रैक्टर से उतनी अच्छी खेती नहीं होगी जहाँ तक मेरे को पता है। बैलों से जो जुताई होती थी खेतों की तो वो काफ़ी नीचे तक खोदा जाता था, लेकिन ट्रैक्टर ऊपर ही ऊपर चल रहे हैं। तो दिखाता हूँ सीधे, चलिए थोड़ी देर। अम्मा को आ जाओ चाय पीने के लिए। अम्मा आ जाओ।